दोस्तों सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है और इस मौसम में सबसे बड़ी समस्या सर्दी खांसी और जुकाम की रहती है। गले में दर्द और फ्लू की दिक्कत तो होना बिल्कुल आम बात हो जाती है इन दिनों में। आज हम आपको बता रहे हैं कि कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे जो आपको करेंगे सर्दी खांसी से बिल्कुल दूर और रख देंगे आपको बिल्कुल फिट। खांसी जुकाम हर बदलते हुए मौसम के साथ आने वाली एक बहुत बड़ी समस्या है। खांसी या बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ये सब ठंड के कारण हो सकते बड़े आराम से, लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास जाना नहीं चाहते हैं, क्योंकि हम सभी के पास मौजूद होता है हमारा अपना एक प्यारा सा किचन। जी हाँ, ऐसा किचन जिसमें मौजूद होती हैं हर चीज़ की बहुत बढ़िया दवाइयाँ। तो हम उसको यूज करेंगे और आज आपको बताएंगे कुछ घरेलू नुस्खे जिससे ये सर्दी जुकाम बिल्कुल पल भर में फुर्र हो जाएगा। मतलब थोड़ा तो टाइम लगेगा, इतना टाइम आपको देना पड़ेगा। दोस्तों पहला जो टिप मैं आपको देने जा रहा हूँ वो टिप्स ये है कि भाई शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। जी हाँ, आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस मिला दीजिए। उसकी मतलब बूंदें मिलाइए और इस सिरप को दिन में 2 बार सेवन करिए। उसके बाद फ़र्क जानने के लिए मेरे पास मत आइए, खुद पे आजमाइए और देखिए आपके अंदर क्या क्या चेंजेस आते हैं। तो भाई ये नुस्खा नंबर 1। दोस्तों नुस्खा नंबर 2 है गर्म पानी। जी हाँ, जितना ज़्यादा हो सके गर्मा गर्म पानी पीते रहो सुबह से शाम, और इसके ये चीज़ होगी ना कि आपके गले में जो जमा होगा कफ वो खुल जाएगा और आप अपने आप में एक बेहतर फील करोगे, खुद को सुधार महसूस करने लगोगे। दोस्तों इसके अलावा आप हल्दी वाला दूध भी शामिल कर सकते हो। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि हल्दी में भाई एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो रात को सोने से पहले इसको पीने से तेज़ी से आराम मिलता है। और हल्दी में ना एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद रहती हैं जो इन्फेक्शन से लड़ती हैं, तो इसको ज़रूर शामिल करें। इसके अलावा दोस्तों गर्म पानी और नमक से आप गरारे भी कर सकते हैं, वो भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा खांसी और जुकाम में। जी हाँ, इससे गले को। इसके अलावा आप अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें आप शहद भी मिला सकते हो, इससे भी आपको फ़ायदा होगा। तो मैं सौरभ ये उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये आज का जो भी वीडियो है शायद आपको थोड़ा बहुत अच्छा लग गया हो। तो प्लीज़ मेरे साथ बने रहें और मेरे चैनल को लाइक्स पे लाइक्स देते रहें। वैसे तो मिलता ही नहीं है, बट दे दो भाई।